A warm welcome back again to Zaika Ka Tadka. We are trying to get you the live broadcasting video of Sabudana Dahi Vada from Sunita Bhatia from Haryana. Guys, this is the lovely mom who will be showing us this wonderful Navratri fasting recipe today. I hope you are having a lovely day. Sunday, as I was talking to you about how fasting has a scientific angle to it as well during Navratras. So are you fasting? Write down in comments to me. Let me know अगर आप fast कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं. I would love to know who all is fasting. I am fasting for the 9 days and my body already feels very light and very nice about it. What about you guys? आप लोगों का कैसा चल रहा है? नवरात्रि में आप लोग गरबा कर रहे हैं, फास्टिंग कर रहे हैं या गोलू पूजा कर रहे हैं? That was a wonderful video that we did on Friday night. If you haven't seen Golu Puja, the way Navratri is celebrated in southern part of India, you should definitely watch it क्योंकि southern part of India बिल्कुल different है completely northern part of India से, and it's a beautiful way to celebrate Navratri and goes on to show the amazing diversity that we have in our culture. Hi Poonam, hi Seema, hi Divya. Good to see you all, guys. We are just waiting for Sunita Bhatia ji to come online and say hi to us, and we'll get her in the video. Hi Poonam ji, so good morning. Pooja, part and eating healthy and clean. Georgie, very nice. Sapna ji, good morning to you as well. So Golu Puja is again a very, very traditional, diverse way of Navratri celebration in southern part of India. On a grand scale they do it. All the mythological stories ki wo caricatures, dolls उन सब से बनाते हैं. It's a lovely way to celebrate, guys. So do watch that video. It will just tell you how beautiful and diverse India is actually. So hi Tanuja, hi Vishaka, hi Manju, hi Anita, hi Sapna. Good to see you all, guys. Hi Simple. We are just waiting for Sunita ji to come online, and as soon as she is online, we'll just invite her. So Sunita ji, you might have to switch off अपना phone. आप switch off करिए क्योंकि आपने एक बार request पे accept नहीं करा है. So आपको switch off करके switch on करना पड़ेगा, and then ही आपका ये video चलेगा. So can you please switch off your phone and switch it on back? I'm just so let's see if I am able to add Sunita ji right now. Sunita ji, I've sent you the request. Let's see. Hi Rupal, good morning. Hi Poonam, hi Shivani. Or Sunita ji, if you can, let's see if we are able to actually invite Sunita ji in the comment. Till that, hi. So we are just connecting to Sunita ji. Hi Sunita ji, good morning. गुड मॉर्निंग. हेलो. गुड मॉर्निंग. आपकी ट्यूबलाइट है किचन मेरा में? स्विच ऑन द ट्यूबलाइट. आप ट्यूबलाइट स्विच ऑन करेंगे, दिख नहीं रहा है. अच्छा ऑन है? नहीं ऑन है. ओके. Okay. So can you tell us what are you planning to make today? Sunita ji, welcome back to Zaika Ka Tadka. थैंक यू. मेरा नाम सुनीता भाटिया है. मैं रोहतक हरियाणा से हूँ. कुकिंग बुक है और आज मैं आपकी किचन में नवरात्रि स्पेशल बनाने जा रही हूँ साबूदाना दही वड़ा. Okay, so please start. We are looking forward to the recipe. Thank you Parivaj ji. A thumbs up to you for the lovely comment. Hi Santoshni ji. होने वाले Hi Rupal. ये 1 कटोरी साबूदाना है जिसे 4 से 5 घंटे भिगा के रखा है और ये भीगा हुआ है जिसे हमने छान लिया है. और ये भुनी हुई मूंगफली है जिसे हमने दरदरा पीस लिया है. और ये भुना हुआ जीरा है जिसे हमने दरदरा पीसा हुआ है. और ये 2 हरी मिर्च है. ये 1 नींबू का रस, सेंधा नमक, ये 1 काली मिर्च, ये धनिया, और ये 4 से 5 आलू हैं. ओके. और
और ये खजूर और चटनी नवरात्र स्पेशल। और ये और हरे धनिए की चटनी, मीठी ठंडी दही। अब बनाना शुरू कर। ओके। ये भीगा हुआ साबूदाना हम्म। डाल दिया है। अब इसमें मैश करे हुए ये मैश आलू उबले हुए मैश कर देंगे। ओके, आप भीगे हुए साबूदाने में अब आलू मैश कर रहे हैं। हाँ जी, हाँ जी, 4 से 5 घंटे साबूदाने को भिगो देना है और फिर उसको ओके। एक छलनी में डाल दो ताकि सारा पानी निकल जाए। ओके। So Monica जी, it's audible to me. I don't know आपको क्यों नहीं आ रहा है guys. Please do let me know अगर आपको साबूदाना दही वड़े की रेसिपी सुनाई दे रही है और दिखाई दे रही है तो do let me know in comments. I am able to see the video easily. So you let me know कि आप लोगों का कैसा एक्सपीरियंस है. Please do love, like and share this video. This is साबूदाना दही वड़ा coming live to you from अब रोहतक इसे हरियाणा अच्छी by तरह मैश नीता कर लो। भाटिया. हाँ हाँ. अब इसमें ये कटी हुई हरी मिर्च, ओके. स्वाद अनुसार सेंधा नमक ओके. और ये आधी चम्मच भुना हुआ दरदरा जीरा, ओके. ये आधी चम्मच काली मिर्च, हाँ. ये कटे हुए धनिए के पत्ते, ओके. ये एक नींबू का रस ओके. और ये भुनी हुई मूंगफली है जिन्हें हमने दरदरा पीस लिया है, ये 2 चम्मच ये। अच्छा, तो रोस्टेड पीनट्स जिनको हमने ग्राइंड कर लिया है, कोर्सली ग्राइंड हाँ कर जी, लिया है. ओके. हाँ, उसे भून के और उसका छिलका अलग करके और उसे दरदरा पीस लिया है। Okay. So guys, please do love, like and share this video. The love, like all the moms that go live on Zaika Ka Tadka, they really put in a lot of effort. तो उनको love like करिए, appreciate करिए. This is साबूदाना दही वड़ा coming live to you from Sunita Bhatia's kitchen from Rohtak, Haryana. So we are just good morning, Pooja ji. Sunita ji, your video यहाँ. अब ये सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरह मिला लिए। Okay. अब हाथ पे थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल लगा के छोटी छोटी जैसी हम टिक्की शेप में लेना चाहते हैं ऐसी हम बना लेंगे। Okay. ये ऐसे राउंड करके इसको हाथों से ऐसे दबा देना है। Okay. ये ऐसे हाय स्वागत है. हाय चांदनी. साबूदाना दही वड़ा देखिए, टिक्की बन रही है, साबूदाना वड़ा बन रहा है अभी. तो ये रोल करके अभी आप इसके बाद क्या करेंगे सुनीता जी? ऐसे दबा देना ताकि टिक्की की शेप में आ जाए। आप अपने अनुसार मनपसंद कोई भी आकार में बना सकते हैं। अच्छा. ओके. आई थिंक. अब ये रिफाइंड ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अच्छा, आपने तवे ऑलरेडी गरम कर लिया है. ओके. जी जी, तो अब हम इसमें ये हमारी टिक्कियां देखिए तेज गरम होना चाहिए हमारा तेल। ओके. तो देखिए साबूदाना वड़ा बन रहा है, एकदम झटपट रेसिपी। अगर आपके पास बॉइल्ड आलूज हैं और रोस्टेड पीनट्स हैं और सोक्ड साबूदाना है तो आप झटपट बना सकते हैं. Vivaji, if you want to watch it from starting, you can watch the entire live video replay back on our जायका का तड़का फेसबुक पेज पे जाके आप replay देख सकते हैं. Ritika ji, mom also does a lot of videos during the week, so it's a channel for all moms all over the world.
सो सब मॉम्स की रेसिपीज हम आपको दिखाते हैं, नॉट जस्ट वन मॉम। सो ये देखिए, सोप्ड साबूदाना 4-5 घंटे तक हमने रखा, उसके बाद हमने उसका पानी निकाल दिया। उसमें हमने आलू 2 से 3 बॉइल्ड आलू डाले, सारे मसाले डाले जो आप डालना चाहते हैं, भुना हुआ जीरा, नमक, सेंधा नमक, हरी मिर्च कटी हुई, और फिर उसके बाद आपने उसमें रोस्टेड पीनट्स को कोर्सली ग्राइंड करके उसका मसाला मिक्स कर लिया, और फिर उसके तेल लगा के हाथ में उसके आपने बड़े बना लिए, टिक्की की शेप बना ली, और उसको अब हम फ्राई कर रहे हैं। So that's a in nutshell short description, guys. Please do love, like and share this video. This is Sabudana Dahi Vada coming live to you from Rohtak, Haryana, from Sunita Bhatia's kitchen. Do appreciate her because it takes a lot of effort to do these live videos, guys, to go live on a Sunday morning at 9 o'clock for you, showing you this lovely recipe. Sandhya ji, you can obviously watch back the whole replay again from the start on our Zaika Ka Tadka Facebook page. Otherwise, I have already explained orally कि क्या कैसे आपको बनाना है। ये आपको स्लो फ्लेम पे करना है या मीडियम फ्लेम पे करना है सुनीता जी? नहीं, ये तेज तेज आंच पे, तेज आंच पे क्योंकि इसको अगर सेकना धीमी है। ओके, हैं और चिपक जाएंगे। अच्छा, तो तेज आंच पे हमें हाई फ्लेम पे इसको सेकना है। ओके, तो ये कितनी देर में सिकते हैं? ये 4 से 5 मिनट में। अच्छा, 4 से 5 मिनट में। ओके, अब एक बारी में ऐसे ही निकाल लो कच्चा। ओ कच्चा इसको निकालना है हमें? हाँ जी, नहीं, हाँ, फिर इसको तेल बहुत ज्यादा तेज गरम हो जाएगा और इसको दबा के फिर से डालना, ताकि ये क्रंची बने और ये अंदर से वैसे ही सॉफ्ट होते हैं। इसको हल्के हाथों से, तेल इतना और ज्यादा गर्म हो जाएगा, इसको हल्के हाथों से ऐसे दबाओ। अच्छा, ओके, दैट्स अ नाइस टिप। दैट्स द फर्स्ट टाइम आई हैव हर्ड कि उनको बीच में हमें निकाल के उनको अच्छे से और दबाना है, सो दैट वो हाँ जी, क्रंची बने। हाँ, ऊपर से क्रंची और अंदर से ये सॉफ्ट होते ही हैं आलू की वजह से। अच्छा, guys, please do love, like and share this video. This is Sabudana Dahi Vada coming live to you on a Sunday morning at 9 a.m. when it's time to अब relax ये तेल and गरम हो जाए, फिर हम इसमें डाल देंगे। ओके। एंड जो दही वड़ा का आपने प्रिपरेशन कर रखा है उसके कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स हैं? साबूदाना, जिसे हमने 5 से 6 घंटे के लिए भिगा लिया है और छन्नी में अच्छी तरह छान लिया है, ताकि उसका सारा पानी निकल जाए। हाँ हाँ, और नमक, कटी हुई हरी मिर्च और मूंगफली, जो जिसको हमने ड्राई रोस्ट कर लिया और उसको दरदरा पीस लिया है, और नींबू का रस। हम्म, इस सारी चीजों को अच्छी ओके, तरह मिला दो, और फिर उसके हाथों में थोड़ा सा तेल लगा के हल्की हल्की सी छोटी छोटी सी टिक्कियां बना लो, और फिर उसको वो डीप फ्राई करो। गरम तेल में डाल दो, डीप फ्राई करो, और फिर बीच में कच्चा थोड़ा निकाल के उसको जी, प्रेस करके फिर वापस से करेंगे। हाँ, प्रीति जी, आपके कच्चा डालो, रोहतक से हल्की दबा लो। अब हमारा रूपल जी तेल अच्छी तरह गर्म हो गया है। अब इसमें सुनीता हम जी, हमारी डाल देंगे। रूपल जी पूछ रही है, हम इसको शैलो फ्राई भी कर सकते हैं? हाँ जी, हाँ जी, शैलो फ्राई भी कर सकते हैं आप। आप शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। प्रीति जी, रोहतक से आपका ये वीडियो आ रहा है तो लव लाइक जरूर करिएगा, आपकी सिटी से ये वीडियो आ रहा है। सो रानी जी, आई एम एबल टू सी दिस वीडियो। आई होप कि आप लोगों को भी दिख रहा है ये पूरा वीडियो। आई थिंक सुनीता जी, आपके गैस की तरफ इंटरनेट इज बेटर एज कम्पेयर टू जहां आपने इंग्रेडिएंट्स रख रखे हैं। यहाँ पे क्लियर आता है इंटरनेट आपके किचन में। सो मे बी आप नेक्स्ट टाइम अपने गैस के पास में राइट हैंड साइड में सारे इंग्रेडिएंट्स रख लें, हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल श्योर। या यहाँ देखिए पे हमारी जहाँ टिक्कियां
अच्छी तरह फ्राई हो रही हैं। इसको गोल्डन गुड ब्राउन मॉर्निंग। होने तक इसे अच्छी तरह फ्राई करें। ओके, गुड मॉर्निंग प्रेमिला जी, हाय चंदन जी, हाय कविता जी, गुड मॉर्निंग to all of you. This is Sabudana Dahi Vada. Guys, please do love, like and share this video. If you're watching this video from the start, let the mom here knows how much you appreciate the effort she's putting in on a Sunday morning to show you this amazing Navratri fasting recipe, the crispy and crunchy Sabudana Dahi Vada. Please recipe to all of you. Good morning Kavita ji, good morning Poonam ji, good to see you all guys. को धीमा कर दो। Okay. जब ये सिकने वाले हो, जब लगे कि हमारा ये कलर चेंज हो गया, टिक्कियों का ब्राउन गोल्डन ब्राउन हो गया, तो गैस को धीमी आंच पे कर दो। ओके। और इसे 1 से 2 मिनट फ्राई होने दो। तो गाइस देखिए, गर्मा गर्म साबूदाने की टिक्की रेडी है। नवरात्रि फास्ट जो कर रहे हैं उनके लिए तो बहुत ही अच्छी रेसिपी है ये। प्लेट में डालिए। देखिए यहाँ पे आते ही आपका नेट कनेक्शन पुअर हो जाता है सुनीता जी, आई थिंक। Is it okay? हाँ, नाउ इट्स ओके। और देखिए हमारी टिक्कियां हमने प्लेट में रख दी है। तो हम ये मीठी ठंडी दही, ये मीठी ठंडी दही ये ओके, हरे तो आप धनिए दही की बड़ा चटनी, टाइप बना रहे हैं पूरा। मूंगफली और हरे धनिए हाँ की हाँ। चटनी, और ये इमली और खजूर की चटनी। और इस पे हम नमक और सेंधा नमक डाल सकते हैं। हाँ जी, हाँ जी, डाल सकते हैं आप अपनी चॉइस के अनुसार, क्योंकि अच्छा, ऑलरेडी ओके। चटनियों में भी नमक है। और ये ऊपर भुना हुआ अच्छा, जीरा पाउडर, ये हमारी साबूदाना वड़ा चटनी रेसिपी तैयार है। यस रीटा जी, बट इट डिपेंड्स ऑन योर टेस्ट। आपको अगर शुगर डालनी है तो डालिए, अगर नहीं डालनी तो मत डालिए। सो थैंक यू सुनीता जी, हाँ दिस जी, रियली लुक टेस्ट वंडरफुल। अनुसार। क्रिस्पी साबूदाने की क्रंची टिकिया, साबूदाना दही वड़ा इस संडे मॉर्निंग। आई एम श्योर योर फैमिली इज गोइंग टू हैव अ नाइस लवली ब्रेकफास्ट टुडे इन द मॉर्निंग, संडे मॉर्निंग ब्रेकफास्ट। थैंक यू सो मच फॉर डूइंग दिस लवली वीडियो रेसिपी। थैंक यू, थैंक आपका यू। फेस नहीं दिख रहा है, आपका फेस नहीं दिख रहा सुनीता जी यार। सो मे बी क्या आपको दूसरी साइड आना पड़ेगा, क्लियर नहीं आ रहा है। कैमरामैन किन, जो आपके हस्बैंड है वो शायद उधर गैस की तरफ जा सकते हैं। Tempting indeed, Rupal ji, even I want to try it out. So Sunita ji, I think the video has got stuck maybe. Yeah, so it was a lovely recipe. I think cut this. Thank you so much Sunita ji for doing this lovely video. It was a lovely recipe by the lovely mom from Rohtak, Haryana, Sunita Bhatia, doing this on a Sunday morning. Guys कि कैसा है, while doing a broadcasting video we all have to be patient because the mom from the other city of the world, she has put in a lot of effort to show you this recipe guys. So it's our turn to appreciate them and also be a little patient because this the good thing is through technology we are able to get moms from all over the world, but sometimes the technology gets stuck in between, internet nahi aata. So just be patient and enjoy the recipes and let's be grateful कि अब दुनिया भर की मॉम्स आ सकती हैं और अपना टैलेंट जायका का तड़का पे दिखा सकती हैं। व्हाट बेटर can there be to see mom's recipes all from all over the world daily, because mom की रेसिपी से अच्छा कुछ होता नहीं है।
और मॉम की रेसिपी से आसान रेसिपी भी आपको कहीं और नहीं मिलेगी. So guys, I hope you have enjoyed it. I'll be back live again soon guys tomorrow. Have a lovely Sunday. Enjoy this recipe video. Let's see you tomorrow guys. Bye bye everyone.